एक हरे भरे जंगल में एक सुंदर मोर और एक नन्हा तोता रहते थे। मोर अपने रंग बिरंगे पंखों पर घमंड करता था, जबकि तोता मीठी बोली और समझदारी के लिए जाना जाता था। एक दिन जंगल में आग लग गई। मोर अपने भारी पंखों के कारण उड़ नहीं पाया। तोते ने तुरंत सूझबूझ से मोर को सुरक्षित रास्ता दिखाया और दोनों बच गए। मोर को अपनी गलती समझ आई। उसने जाना कि सुंदरता से अधिक बुद्धि और मित्रता का महत्व होता है। उस दिन से दोनों सच्चे मित्र बन गए और मिलकर खुशहाल जीवन जीने लगे। तोता रोने लगा क्योंकि उसे किसी ने सब्सक्राइब नहीं किया।